हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर Realme मोबाइल में आवाज़ कम आ रहा है या नहीं आ रहा है तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाएंगे वॉल्यूम पर। चेक कर लेना, अगर वॉल्यूम कम रहेगा तो आप इसे फुल कर देना। अगर वॉल्यूम कम रहता है तो साउंड कम आता है तो आप इसे फुल कर लेना। अगर यहाँ से प्रॉब्लम रहेगी तो सही हो जाएगी। अगर यहाँ से सही नहीं होगा तो फिर मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर सबसे नीचे आ जाना है तो यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे आएंगे तो बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आप आ जाएंगे। अब यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट सिस्टम सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। देखिए, इस पर क्लिक करने से आपके मोबाइल की सेटिंग रीसेट हो जाएगी और जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। और ऐसा करने से आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो इस पर आपको क्लिक करना है और मोबाइल का जो लॉक स्क्रीन का पैटर्न या पासवर्ड है उसे डाल देना है, ओके कर देना है। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग्स में जाना है, सर्च बार में क्लिक करके लिखना है रीसेट। जैसे आप रीसेट लिखेंगे तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप आ जाएंगे, फिर यहाँ से कर सकते हैं। इतना कर लेने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है या फिर स्विच ऑफ करके स्विच ऑन भी कर सकते हैं। फिर जो आपकी प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी और इस तरीके से सही कर सकते हैं। तो गाइज़, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।